हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक ऑन देसी क्रूज़। और आई होप आप लोग बहुत बढ़िया कर रहे होंगे। और आज की राइड होने वाली है खास, क्योंकि अभी मैं कर रहा हूँ संडे नाइट राइड। और अभी हम देखते हैं संडे के रात के करीब 10:30 बज रहे हैं और देखते हैं कि दिल्ली का क्या हाल है। अलग अलग जगह पे कैसी लगती है दिल्ली, और कैसा है इसका रात का माहौल। फिलहाल मौसम थोड़ा थोड़ा बढ़िया हो रखा है क्योंकि बारिश की संभावना है। और फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आ चुका हूँ दिल्ली के पंचशील मार्ग के पास में, जहाँ पर आपको मिलेंगी पूरी की पूरी जितनी भी कंट्रीज हैं उनके मैक्सिमम एम्बेसीज यहाँ पे मिलेंगे। इसीलिए आप एरिया देख सकते हैं, शांत, बहुत ही नीट, क्लीन और बहुत ही अच्छा। वैसे रात का समय है, फिर भी आपको दिख जाएगा कि रोड पे जो आपको जिस तरह का अपीयरेंस दिखेगा उस तरह से आपको पता लग जाएगा कि रोड ये कितना बढ़िया और दोनों तरफ कितनी शांति और हरियाली है। हल्की हल्की बारिश हो रही है, लेकिन बारिश जो है इसमें बहुत मज़ा आ रहा है राइड करके, क्योंकि अभी हल्की हल्की बारिश है। और मेरे दोनों तरफ एम्बेसीज हैं। जैसे मेरे लेफ्ट साइड में यूएस का एम्बेसी है, तो राइट साइड में पाकिस्तान का है। तो इस तरह से करके दोनों साइड में एम्बेसीज हैं और हम स्ट्रेट चले जा रहे हैं टुवर्ड्स इंडिया गेट। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं। वैसे बारिश हो रही है अभी साथ साथ। और बारिश बहुत तेज़ हो चुकी है और अब मुझे जो बैग मैंने हैंग किया हुआ था उसको निकालना पड़ा। और ये वही टैंक बैग है जिसकी वीडियो मैंने लास्ट टाइम आपको बना के दिखाई थी। अब मैं इसको एडजस्ट कर रहा हूँ, लगा रहा हूँ फटाक से कि ये जो भी है इस पर सामान अब इस पर करूँ, और इसको जो है वाटर प्रूफ जो इसका है उसके साथ इसको कवर कर दूँ, जिससे कि कोई भी सामान अंदर का भीगे नहीं। तो ये है, बहुत इजी है चेन लगाना। अब देखो किस तरह से मैं लगा रहा हूँ, और बस ये एडजस्ट हो गया। ये इसके जो है मेटल यहाँ पर जो है यानी मैग्नेटिक जो है बिल्कुल एडजस्ट करके। और मेन चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ जिसके कारण मैंने इसको यहाँ पे अभी टैंक बैग पे लगाया है। दैट इज़ ये यहाँ पे जो इसका रेन कवर रखा हुआ है ये यहाँ पे है। अब ये रेन कवर लेना है और बस इसको लगा देना है, जिससे कि अंदर का सामान बिल्कुल सेफ रहे। तो बहुत इजी प्रोसेस है, लेकिन मुझे नहीं पता था इतनी जल्दी आपको करके दिखाना पड़ेगा। और ये आराम से लग गया, एकदम बढ़िया। और ये मुझे कोई परेशानी नहीं हुई लगाने में। इतनी बारिश हो रही है फिर भी नहीं हुई, परफेक्ट हो। और फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से एडजस्ट हो चुका है, ये आराम से चल रहा है, कोई इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं। और हम इंडिया गेट भी आ चुके हैं। और आप देखो, मेरे बताने का मकसद ये है कि ये पूरा का पूरा एरिया कितना शांत है दिल्ली में, और कितना आपको चारों तरफ कितना बढ़िया लग रहा है। और बारिश जो हो रही है एकदम झमाझम बारिश हो रही है, बहुत बढ़िया बारिश हो रही है। और बारिश में चलाने का वाह, मज़ा ही कुछ और है। बहुत अच्छा लग रहा है चला के। और ज़्यादा स्पीड भी नहीं है, और हौले हौले चलते हुए, बिल्कुल क्रूज़ करते हुए नॉर्मल स्पीड में। और बहुत मज़ा आ रहा है, झमाझम बारिश हो रही है बिल्कुल एकदम। लेकिन मेरी रफ्तार और जो मज़ा है वो बहुत बढ़िया आ रहा है। और फिर से फ्रेंड्स, उसी पूरे एम्बेसीज वाले रास्ते से यानी पंचशील मार्ग से होते हुए मैं वापस जा रहा हूँ। लेकिन मेरा मकसद ये दिखाने का ये है कि आप पहले तो ये पूरा का पूरा जो जो मैंने शुरू में वीडियो दिखाई और ये दिखाया आपको कि ये देखो कितना बढ़िया है। लेकिन अब मैं जहाँ आपको ले जा रहा हूँ वो शायद आपको सोचने पे मजबूर कर देगा कि एक तरफ तो ये है जहाँ पर कोई परेशानी नहीं है, लोग बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि इसके आसपास के एरिया में लोग बिल्कुल हैप्पी होंगे भी, क्योंकि ये पूरा का पूरा एरिया उसी तरह का है। और अब जहाँ मैं आपको लेके जा रहा हूँ आपको लगेगा कि ये क्या ऐसा भी होता है। तो आगे बढ़ते हैं। और फ्रेंड्स, पूरे वीवीआईपी एरियाज़ दिखाने के बाद मैं आपको ले आया हूँ बिल्कुल आम पब्लिक, जहाँ पर अप डाउन करती है, जहाँ पर आम पब्लिक का रास्ता है वो खास है बिल्कुल। जो इलाका मैंने आपको दिखाया दैट इज़ बहुत ज़्यादा खास वीवीआईपी एरियाज़। लेकिन ये देखो आप, सफदरजंग हॉस्पिटल इज़ देयर, एम्स है बगल में। और ये मेरा दिखाने का मकसद यहाँ पे ये है, ये वीडियो मेरे को शूट करने का मकसद ही यही है कि कुछ चीज़ें मैं दिखाना चाहता हूँ आपको। और
आप खुद देखो और खुद बताओ कि क्या है, क्योंकि लास्ट वीक से एक हफ्ते से जो मेरी वीडियो नहीं आई, तो मैं यहाँ पर एम्स में एक दिन के लिए आया था। कुछ मिस हैपनिंग हुई थी, मैं आया था और मैंने बहुत लोगों को देखा यहाँ पर जो कि इलाज के लिए तो हैं, प्लस उनके साथ बहुत सारी सुविधाएं नहीं है उनके पास में। यानी वो कहीं भी शेड में है, अंदर एम्स के कैंपस में तो मैंने बहुत जगह पे देखा कि लोग कैसे सरवाइव कर रहे हैं। हॉस्पिटल है, इलाज के लिए लोग आते हैं, लेकिन ना बेड नहीं मिलते, कुछ नहीं मिलता, तो लोग कैसे रह रहे हैं। बहुत ही बुरा हाल हो रखा है फ्रेंड्स, बहुत ही बुरा हाल हो रखा है। और मुझे लगता है कि ये जो सामने एम्स है, इसको आपको सरकार को शायद कुछ और ज़्यादा बेटर करना चाहिए, क्योंकि सरकार कर तो रही है। एम्स एक बहुत ही रेपुटेड इंस्टीट्यूशन है, नो डाउट, मेडिकल इंस्टीट्यूशंस है, बहुत रेपुटेड है, लेकिन आई थिंक थिंग्स कुड हैव बीन बेटर। क्योंकि लोग जो हैं आते हैं वो बहुत मुश्किल हालात में रहते हैं, रियली बहुत मुश्किल हालात में रहते हैं। ओ अब ये देखो आप, जहाँ पहले भी बारिश हो रही थी, वीवीआईपी एरिया में आपको कहीं पानी दिखा, कहीं नहीं दिखा, लेकिन यहाँ पे है। हालांकि एम्स भी मेडिकल इंस्टीट्यूशन है बहुत बढ़िया, लेकिन सुविधाएं, अब मैं आपको आगे दिखाता हूँ, आप देखेंगे। और ये देखिए यहाँ पे एम्बुलेंस की लाइन है, बहुत ज़्यादा। आप ना सोचने पे मजबूर हो जाएंगे जब आप इस जगह पे आएंगे तो। देश भर से आते हैं लोग फ्रेंड्स यहाँ पे, एम्बुलेंस से कई जगह से आए होंगे, अलग अलग जगह से लोग यहाँ पे इलाज के लिए। नो डाउट उनको इलाज की सुविधाएं मिलती हैं, लेकिन फिर भी एक जो बेसिक चीज़ होता है कि जब आते हैं तो साथ में उनको बेड्स और ये सब चीज़ें बिल्कुल कई जगह पे कई लोगों को नहीं मिलती हैं, तो वो इसी तरह फुटपाथ पे अलग अलग जगह पे अपनी रातें गुजारते हैं और अपने बारी का इंतजार करते हैं कि कब उनको इलाज की सुविधा मिलेगी। यानी एक बेसिक जो नीड होती है, एक जो एक ह्यूमन बींग की जो बेसिक रिक्वायरमेंट है, वो भी पूरी नहीं हो पाती है। तो वही मेरा मकसद था दिखाने का, क्योंकि मैंने बहुत देखा, अंदर कैंपस में भी देखा, यहाँ भी। और मैं आपको आगे दिखाता हूँ यहाँ पर कि क्या मैंने देखा था। जितने शेड्स हैं ना, बस स्टॉप के जो शेड है या फिर जो मेट्रो स्टेशन है एम्स वाला, इन सब जगह पे लोगों को जहाँ जगह मिल रहा है लोग वहीं पर। ये देखो यहाँ पे हैं लोग, किस तरह से लोग किस हालात में हैं आप देख सकते हो, मजबूर है बिल्कुल। और जैसे भी हो, थिंक्स कुछ तो और होनी चाहिए अच्छी, इसमें डाउट नहीं है। एक बार मैं आपको दोबारा ले जाके दिखाने की कोशिश करता हूँ कि ये देखो आप, पूरा जितना भी शेड दिख रहा है, बारिश हो रही है, सब कुछ हो रहा है। जो पेशेंट है वो और उनके साथ जो अटेंडेंट, जो उनके फैमिली मेम्बर्स आए हुए हैं, सब कुछ सब जो है इसी तरह से कहीं ना कहीं पड़े हुए हैं, अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। और ये नया हिंदुस्तान कैसे हो सकता है, आई जस्ट फेल टू अंडरस्टैंड कि ये हमारा नया हिंदुस्तान कैसे हो सकता है। ये देखो आप, यहाँ पे मैं रुक के आपको दिखाता हूँ। ये देखो कैसे मजबूरी है, आप देखो, देखो कैसे यहाँ पे फैमिली बैठे हुए हैं, बेबस, लाचार। और इसी तरह से चीज़ें चल रही हैं, और अंदर में आपको बहुत जगह मिल जाएंगे, इस पूरे एरिया में मिल जाएंगे। मैं भी चाहता तो यहाँ पे आके इनको 2 पैकेट बिस्किट और ये सब कर सकता था, लेकिन मुझे लगता है फ्रेंड्स, एक दिन के हेल्प से कुछ नहीं हो सकता है। कुछ अलग सा कुछ तो करना चाहिए, जिससे कि इनको ज़रूर कुछ हो सके और इनका कुछ भला हो सके। लेकिन इस तरह से तो कुछ नहीं हो पाएगा। सामने देखो आईटी दिख रहा है, हर जगह इंडिया प्रगति कर रहा है, सब कुछ हो रहा है, लेकिन यहाँ पर ध्यान देने की बहुत ज़रूरत है। और फ्रेंड्स, बारिश रुक गई है, तो मैं सोचता हूँ कि एक बार ज़रा देख लें जो हमने कवर लगाया था, ये काम भी कर रहा है सही कि नहीं कर रहा है। रेन कवर जो इसमें लगाया था, तो ये बैक पे बिल्कुल मुझे लगता है सही है, कहीं ये ऊपर का तो ये ऐसे पहले से ही गीला हो रखा था, तभी मैंने फिर ये रेन कवर लगाया था। और ओवरऑल देखो तो सब तरफ से देख लिया मैंने, कहीं से कुछ भी ऐसा इशू नहीं है, बहुत बढ़िया काम कर रहा है। और फ्रेंड्स, आई नो ये वीडियो जो है बिल्कुल ही डिफरेंट था, मतलब मैंने कुछ अलग दिखाने की कोशिश की है, जो मैंने फील किया वो मैंने दिखाने की कोशिश की है। और इसको मैंने 2 तरीके से दिखाने की कोशिश की है कि एक हिंदुस्तान जो कि बहुत ही अलग, बिल्कुल डिफरेंट सा जा चुका है, और एक जहां अभी भी बहुत बेसिक नीड की ज़रूरतें हैं। तो मेरी ये कोशिश थी ताकि आप लोग भी देख सकें और समझ सकें चीज़ों को। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आएगी तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें, शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें इसी तरह की और एक्साइटिंग वीडियोज़ के लिए। तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद।